हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ब्लैक शैडो राइडर। स्वागत है आप लोग का मेरी एक और नई वीडियो में। जैसा कि आप लोग को मालूम है, बहुत टाइम से वीडियो नहीं आ रही हैं, तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि मेरे एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए हैं, इस वजह से वीडियो आ नहीं पा रही हैं। अभी कल ही मेरे एग्ज़ाम ख़त्म हुए हैं और जो अभी लास्ट संडे की वीडियो है वो भी एडिट नहीं कर पाया हूँ, क्योंकि एक दिन में दो एग्ज़ाम होते थे। तो सुबह 9 बजे निकलते थे, शाम को 5 बजे तक आ पाते थे घर पे। तो मैंने आप लोग के लिए बीच में जब हम लोग कॉलेज एग्ज़ाम देने जाते थे तब मैंने ट्राई किया था कि वीडियो शूट कर लेते हैं। तो आप देख लो मेरे संग उस वक्त ये हो गया था। एक से आप लोगों ने देख लिया होगा क्या हो गया, उस वजह से मैं कर नहीं पाया। फिर मैंने वाली वीडियो शूट नहीं करी पूरी। वैसे तो कुछ हुआ नहीं है ज़्यादा, ठीक है, लगी नहीं थी, बस गाड़ी के थोड़ी सी आगे देख लो ये स्क्रैच आ रखे हैं, और ये जो ब्रेक है लीवर चला गया है, पूरा नीचे आ गया है, और इस पर भी स्क्रैच है, और ये देख लो हैंडल पे स्क्रैच आ गए थे, और मिरर पे भी बस स्क्रैच आए थे, कुछ टूटा वगैरह तो नहीं था। देखो साइलेंसर, ये देख लो सॉकर पे भी स्क्रैच है, ये दिख रहे हैं, ये वाला है। पूरा हैंडल गाड़ी में पड़ा था। कार वाले की गलती थी, क्योंकि उसने अचानक से ब्रेक मार दी, हैंड ब्रेक, क्योंकि गलती उसकी नहीं थी, गलती कुत्ते की थी। कुत्ता सामने आ गया था, उस वजह से उसको भी ब्रेक मारने पड़ी। तो उसने ब्रेक मार के मेरी तरफ मोड़ दी थी, मेरी लाइन पे, फिर इसलिए थोड़ा सा फिर मेरे पे भी ब्रेक नहीं लगी, तो इसलिए फिर सीधे गाड़ी उसके पीछे बैक लाइट में पड़ी थी। अभी मैं सर्विस कराने जा रहा हूँ गाड़ी की। ये गाड़ी की सेकंड सर्विस है, फर्स्ट सर्विस हो चुकी है पहले ही। गाड़ी की सेकंड सर्विस वैसे तो 1 महीने पहले होनी थी, पर अभी टाइम काफ़ी हो गया है, क्योंकि गाड़ी चली नहीं थी उतनी। गाड़ी जब सेकंड सर्विस होती है तो गाड़ी लिखा था कि उसमें कि 4000 से 4500 किलोमीटर तक चलनी चाहिए, पर ये 3000 कुछ चली थी। अब होने वाली है 4000। अभी देखता हूँ कितनी हो गई है। अभी देख लो, अभी भी 3600 दिखा रहा है, 3684 किलोमीटर हो गई है अभी। तो चलो चलते हैं कंपनी में आज। जहाँ तक है, आज मैं ये लीवर चेंज कराऊंगा, पता करते हैं क्या है, कितने का है। और इसकी बॉडी पे भी स्क्रैच आ गए हैं थोड़े से, इस पर मेरे को पीपीएफ भी करानी है। चलो मिलते हैं फिर बाइक पे आपको सीधे। आप लोग को मैं आज दिखाऊंगा सर्विस की, मतलब क्या कैसे होता है, जो भी है वो बिल्कुल सच्चाई दिखाऊंगा। लोग झूठ बोलते हैं कि 4000 की सर्विस हुई, 5000 की सर्विस हुई, ऐसा कुछ नहीं होता है। मेरी पहली सर्विस हुई थी 450-500 कुछ की हुई थी, इसमें कुछ नहीं हुआ था। उन लोगों ने इंजन ऑयल चेंज किया था और इसका फिल्टर चेंज किया था, ऑयल फिल्टर जो होता है वो चेंज हुआ था, बस, और कुछ नहीं हुआ था। वैसे भी 3 सर्विस फ्री होती हैं। मैंने बहुत देखा था, लोग बोल रहे थे 4000 रुपये लगे, मेरे 2000 लगे। फालतू में झूठ बोलते हैं, क्या फ़ायदा। जो जितने लगे उतने बता दो सच्चाई। आज का देखते हैं। आज इसमें जहाँ तक है, इसका इंजन ऑयल चेंज नहीं होगा, क्योंकि जो ये गाड़ियाँ अब इंजन ऑयल आ रहे हैं वो सिंथेटिक वाले आते हैं। चलो वो तो अब कंपनी आके मालूम चलेगा। चलते हैं शोरूम। सबसे पहले इसमें पेट्रोल भराना है, पेट्रोल नहीं है। पहली सर्विस है वो तो मैंने जहाँ से गाड़ी ली थी वहीं से कराई थी, जो मैंने गाड़ी चुंगी से ली थी वहीं से कराई थी। अब सेकंड सर्विस मैं इधर प्रतापपुरा वाला जो मेन है, वहाँ से, मेन शोरूम है, वहाँ से कराऊंगा। अरे यार, ये रेड लाइट बार बार पीछे भी मिली, यहाँ पर भी मिली। सबसे पहले यहाँ से भराते हैं पेट्रोल। पता नहीं लड़कियाँ क्यों रोक रही हैं यार। हाँ हाँ हाँ, अभी मैंने स्टार्टिंग करी है, मेरे को 2 महीने हो गए हैं। अभी ज़्यादा नहीं है,
हाँ मतलब ये मैं डीएम करूँ, आप एक्सेप्ट कर लोगे ना? हाँ कर लूँगा। पक्का ना? पक्का? हाँ कर लूँगा। जब मैं डीएम कर दिया आपको, अभी आप एक्सेप्ट कर कर लिया, मैंने कर लिया। लिया? थैंक यू। ओके। क्या? बेस्ट ऑफ लक। ओ थैंक यू। भाई लड़कियों ने रोक लिया फालतू में, क्यों? क्या यार, यहीं पर शोरूम है, यहीं पर शोरूम है, चलते हैं शोरूम पे। अब मेरे को ये नहीं मालूम है कि शोरूम पे वीडियो रिकॉर्डिंग अलाउ है। भैया सर्विस थी, देख लो इतनी सारी सर्विस हो रही है अभी यहाँ पर। देखते हैं, अभी मैं भैया वगैरह को कॉल करता हूँ पहले। टाइम हो रहा है 4:21। अभी अपनी गाड़ी धुल के आ चुकी है। अब भैया ने रैंप पे चढ़ा दिया, अब ये पूरी खुलेगी तो इसका एयर फिल्टर वगैरह चेंज होगा। देखते हैं क्या करते हैं भैया, मैं आपको बताता हूँ। अभी तो टाइम चेंज कर रहे हैं, पहले इसका टाइम आगे बढ़ जाता है। मैं भी पूछ लेता हूँ भैया कैसे होता है। कितना हो गया ना आप सही? हाँ 4 बाई सही। क्लच में इतनी रखता हूँ, इतनी रखता हूँ। नहीं कर दो फिर। हाँ हाँ ये तो नहीं मालूम, कम लगवाया मतलब वहीं से लगवाया था हमने, ली थी ना। आप यहाँ देखो, इसमें बोल्ट होगा आपकी में, ये है या नहीं है? नहीं आ रही ना, अब नहीं आ रहा। हाँ अभी भैया बोल रहे हैं इसकी क्लिच प्लेट टाइट है यार, पर मैं तो इतनी रखता हूँ। देखते हैं, भैया बोल रहे हैं फिर अगर इतनी टाइट रखोगे तो फिर क्लिच प्लेट चली आएंगी। इसको सही करता हूँ। देखो ये, देखो ये है, ये भी घिस रखी है इधर से लेग गार्ड, और उधर वाला ज़्यादा घिसा है। गाड़ी इधर से गिरी थी ना, ये देखो ये गया है इधर से। अभी देख लो, लीवर डल रहा है नया, ये वाला पूरा बेंड हो चुका था, देख रहे हैं स्क्रैच, एक्सीडेंट हुआ था। अब यहाँ पर सारी सर्विस हो गई है। अभी यहाँ पर सारी सर्विस हो गई है। अभी थोड़ा टेस्ट करता हूँ, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है इसमें। अपडेट के लिए बोल रहे थे पर इसमें कोई अपडेट आया नहीं है ऐसा खास। अभी मैंने अपडेट के लिए कहा तो भैया ने कहा जब इसका अपडेट आएगा तब आपको मैं बता दूंगा, तब करा लेना। अभी बज गए हैं 5:30 और हाँ सही टाइम लगा 1.5 घंटा, पर ऐसा कोई काम तो है था नहीं, तब भी 1.5 घंटा लग गया, यानी कि टाइम ज़्यादा लगा है। और इस रेड लाइट का क्या किया जाए। तो अभी हम लोग सर्विस करा के आ चुके हैं। मैंने अपनी गाड़ी में बस इसमें उनने वॉशिंग करी है और थोड़ी सी क्लीनिंग वगैरह कर दी है। ये वाला लीवर डाला था, फिर मैंने दोबारा पुराना वाली डलवा दिया है और इसको सीधा करा दिया है। देखता हूँ, मैं स्प्रे ले आऊँगा ब्लैक वाली, फिर ये पेंट मार दूँगा यहाँ से यहाँ तक। इसमें जो स्क्रैच आ गए हैं नीचे भी, बस। और कोई चार्ज वगैरह नहीं लिया है, फ्री में हुआ है जो भी हुआ है अभी तो। पर मेरे को ऐसा लग रहा है क्योंकि गाड़ी अभी थोड़ा एक्सीडेंट हुआ था ना, तो मेरे ख्याल से थोड़ी सी आगे का हैंडल हिल रहा है।
पर देखता हूँ, दिखा दूँगा अपने घर के पास किसी को। अब क्या मैं छोटी सी चीज़ के लिए वापस से शोरूम जाऊँ। अगर भैया बोलेंगे हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर कोई बात नहीं। चलो चलते हैं, हम घर चलते हैं, घर की तरफ। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही था। आज मैं मेरा जो काम था वो मैं सर्विस कराने गया था, जो कि हो गई है। अब आप लोग को मिलेंगे संडे राइड पे। अगर आप लोग को आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं आप लोग को अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तू तो मेरी कार वर्गी